जी, क्या हाल चाल है? ठीक है। अच्छा, मैं यहाँ पे नए बंदे का एक आपको कारनामा दिखाता हूँ कि कारनामा क्या है। कि देखें, माशाल्लाह प्लम्बर बड़ा ज़बरदस्त है। वो पैसे ज़ाया करने क्या है, तो ये लाइन आ रही है, ये लाइन यहाँ पर आई और बजाय यहीं से जोड़ने के वो बंदा ये ऊपर गया, फिर यहाँ से आया, फिर ये नीचे जाके यहीं पे। हालांकि अगर इसको उसका कनेक्शन यहीं से कर देता हो, यहीं से अगर इसका कनेक्शन यहाँ से कर देता तो इतनी पूरी की पूरी लाइन बच जाती। और बॉल भी लगा दिए, ये भी लगा दिए, कितना ऊपर ले गए, प्रेशर भी टूट जाएगा। माशाल्लाह जी, बढ़िया हो गया।